एक लड़का जंगल में घूम रहा था। उसने एक तोते को देखा जो घायल था। लड़के ने तोते की देखभाल की और उसे ठीक किया। तोते ने लड़के को धन्यवाद दिया और उसके साथ दोस्ती कर ली। तोता लड़के को जंगल के रहस्य बताता और लड़का तोते को कहानियां सुनाता। दोनों की दोस्ती बढ़ी। लड़का और तोता साथ खेलते। यह अनोखी दोस्ती सबको पसंद आई। लड़का और तोता अच्छे दोस्त बन गए।